मेरे सामने इलेक्ट्रिक गाड़ी है। इलेक्ट्रिक गाड़ी जाती है कि भाई बिल्कुल साइलेंट होती है, लेकिन इस भीषण गर्मी के अंदर, और ये इलेक्ट्रिक गाड़ी है टाटा टियागो, जिसकी एसी की बात करें तो अभी इसकी एसी ऑन है और इसकी जो आवाज़ है वो आप सुन सकते हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इतनी भयंकर आवाज़ करी है एसी के अंदर, जैसा कोई जनरेटर चल रहा हो। और ये अभी जस्ट कुछ देर पहले ही करी है ये, और इसका कोई इलाज भी नहीं है कंपनी के पास में। कंपनी वालों से बात करी तो उन्होंने कहा कि गर्मी तो इससे ही करेगी आवाज़, इसका कोई इलाज नहीं है। तो ये देख सकते हैं, जैसा कि इलेक्ट्रिक गाड़ी जो नॉर्मल चलती है तो बिल्कुल भी पता ही नहीं चलता कि भाई एसी की आवाज़ है, और गाड़ी पास में चली जाती है तो पता भी नहीं चलता कि इलेक्ट्रिक गाड़ी चली गई है। लेकिन फ़िलहाल इसकी हालत ये है कि इस गर्मी के अंदर, और अगर आप इलेक्ट्रिक गाड़ी ख़रीदते हो तो सबसे पहले तो इसकी आवाज़ इस तरीके की आएगी, जैसा कि आप देख सकते हो कितनी भयंकर तरीके से आवाज़ करी है। दूसरी ये है कि जैसे ही टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो जो इसके जो एसी है वो ऑटो कट होने लग